मैं डॉक्टर वेद प्रकाश और आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक अभिनंदन हमारे इस होम्योपैथिक वर्कशॉप में। दोस्तों, आज ये वो पल है, बड़ा ही खास है, क्योंकि आज किसी बड़े डॉक्टर का नहीं, बल्कि एक छोटी नन्ही सी परी का अनुभव सुनने के लिए मन ललायत हो रहा है। वो नन्ही सी बच्ची जो औरंगाबाद की मिट्टी से निकल करके आज होम्योपैथिक की दुनिया में अपनी एक छोटी सी पहचान बना ली, जहां बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े डॉक्टर कई बार हार मान लेते हैं, वहां इस नन्ही परी ने अपने हौसले से, अपने विश्वास से चमत्कार करके दिखाया है। दोस्तों, उम्र छोटी हो सकती है, लेकिन सोच अगर बड़ी हो ना, तो इंसान किसी भी मुकाम तक पहुंच सकता है। और आज हम उससे जानेंगे, आखिर वो होम्योपैथ में कैसे आई, हमारी जूम क्लास से उसे क्या मिला, और उसकी सोच में क्या बदलाव आया, और सबसे खास चीज, क्या उसने कोई केस में सफलता भी पाई है, जहां एलोपैथिक डॉक्टरों ने हाथ खड़े कर दिए हों। दोस्तों, ये सिर्फ एक फीडबैक नहीं होगा, ये एक कहानी नहीं है, ये एक जज्बा है हिम्मत का, ये कहानी है एक विश्वास का, और ये कहानी है एक सीख का। तो चलिए, बिना समय गंवाए, मैं पूरे दिल से, पूरे सम्मान के साथ उस नन्ही सी परी को आमंत्रित करता हूं, हमारी आज की स्टार स्टूडेंट, हमारी नन्ही सी परी, औरंगाबाद बिहार से, जिसका नाम है सौम्या कुमारी। बेटा, आपका बहुत जी। बहुत स्वागत है इस जूम क्लास में। अपने संकोच हो करके अपने अनुभव को हम सबके साथ हाँ, शेयर करो। हम सब सुनने के लिए बिल्कुल दिल थाम करके बैठे हुए हैं। वंदे मातरम सभी को। नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते, राधे राधे। जी नमस्ते। नमस्ते। डॉक्टर साहब ने तो मेरा परिचय दे दिया कि मैं औरंगाबाद बिहार से हूँ। मेरा नाम सौम्या कुमारी है और मैं इस जूम क्लास में आई हूँ अपने पापा के माध्यम से। उन्होंने ही मुझे डॉक्टर वेद प्रकाश जी के बारे में बताया था। और वो ही बता लो, सारा चीज बताए फिर। बेटा सौम्या, क्या तुम्हारा इंटरनेट काम सही रूप से नहीं कर रहा है, तुम अपना वीडियो को ऑफ करके बोलोगी। इसलिए मगर तो यार शुरुआत में तो मैं डॉक्टर जी का एक बार ठीक है। इंटरनेट इशू तो हो रहे बहुत हैं तुम्हारे ज्यादा तरफ देर से। थी डॉक्टर साहब से, मगर जितना देर हुई थी ना उतना देर में समझ में आ गया। आवाज आ रही? जी जी बिल्कुल, बोलो। नेटवर्क इशू बोलो है। सौम्या। आवाज आ रही, बोलो। हाँ, तो डॉक्टर साहब को कॉल बार मेरे फोन पे, मेरे पर्सनल नंबर पे वही बातचीत हुई ज्यादा देर
मगर जितना देर बातचीत हुआ उतना देर में ही समझ में आ गया कि बहुत अच्छा चीज है। और बातचीत भी हुआ तो कुछ बीमारी को हुआ और बहुत अच्छे से गेट खुला हुआ है। बंद कर रखा था का गेट। आवाज नहीं आ रही है बेटा? हम्म। ठीक है सौम्या, तुम्हारी आवाज नहीं आ रही है। मैं तुमसे बात हम बाद में बात करता हूँ जब नेटवर्क के संपर्क में तुम आ जाओगी तो। ठीक है साथियों, मेरी आवाज पहुंच पा रही है आप लोगों के पास? जी हाँ, जी हाँ, आ रही है। जी सर, जी सर। बहुत सुंदर। चलते हैं थोड़ी और आगे। फीडबैक मैं पुनः ले लूंगा। उसके तरफ से नेटवर्क इशू शायद है। आज मैं बात करने जा रहा हूँ हिचकी, हिपकस, इसकी बेसिक जानकारी। आखिर ये हिचकी है कौन सी बला? हिचकी एक ऐसी स्थिति है जिसमें डायफ्राम यानी सांस लेने वाली जो मुख्य मांसपेशी होती है ना, अचानक उसमें सिकुड़न आ जाता है, जिससे हमें हिचकी की जैसी आवाज निकलती है। और यह सामान्यतः कुछ मिनटों में ही ठीक भी हो जाती है, लेकिन कभी कभी लंबे समय तक बनी रहती है। अब मैं बात कर लेता हूं कि आखिर ये हिचकी के कारण क्या हैं। आखिर ये हिचकी हमें क्यों आती है? जब हम कोई जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या अधिक मसालेदार भोजन खा करते हैं, या कभी कभी बहुत एक्सेस रोना हो गया, या फिर भावनात्मक तनाव आ गया, या स्मोकिंग हो गया, तंबाकू का सेवन हो गया, और कभी कभी तो अल्कोहल लेने के बाद भी हिचकी हो जाती है। इतना ही नहीं, कभी कभी पेट में गैस या अपच की समस्या आती है तो भी हिचकी पैदा हो सकती है। या हम एसी में हैं, एकाएक कमरे से बाहर गए, या गर्मी से एकाएक हम एसी में आए तो भी ये समस्या पैदा हो सकती है। आखिर इसके लक्षण क्या क्या हैं? बार बार हिचकी आना, छाती या पेट में झटका महसूस होना, बेचैनी, भोजन को निगलने में परेशानी होना, और लंबे समय तक हिचकी रहने पर रुकावट महसूस होना। आखिर ऐसे कंडीशन में हम फर्स्ट एड क्या करेंगे?
धीरे धीरे घोट दो घोट पानी पिएंगे, यानी एक एक घोट सिप सिप करके, ठंडा या सामान्य पानी लेंगे। दूसरा, जब भी हिचकी आवे ना, तो कुछ सेकंड के लिए आप अपनी सांस को रोक लीजिए। 5 से 10 सेकंड सांस रोक रोक लें और फिर छोड़ें। ऐसा करने से भी कई बार हिचकी समाप्त हो जाते हैं। और आराम करने की कोशिश करें। घबराहट या तनाव बिल्कुल नहीं। हल्का और सुपाच्य भोजन लेना चाहिए। भारी और मसालेदार भोजन बिल्कुल भी नहीं। तंबाकू या धूम्रपान बिल्कुल बंद। यह हिचकी को और भी ज्यादा डेवलप कर देगा। अब सवाल ये होता है कि हमें डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए। अगर आपकी हिचकी 24 घंटे चलती रहती है, तब वहां चिकित्सा की जरूरत पड़ती है। वहां फर्स्ट एड काम नहीं आएगा। सांस लेने में अगर बहुत ज्यादा परेशानी हो रही है, तब वैसे कंडीशन में चिकित्सा की जरूरत पड़ेगी। लगातार वोमिटिंग हो रही, उल्टी आ रही है, वैसे कंडीशन में चिकित्सा की जरूरत पड़ेगी। सीने में काफी दर्द है और हिचकी आ रही है, वहां आपको चिकित्सा की जरूरत पड़ेगी। और हिचकी के साथ साथ अगर काफी कमजोरी महसूस कर रहे हैं, तब भी वहां आपको चिकित्सा की जरूरत पड़ेगी। और एक चीज और, पेट के कीड़े के कारण भी कभी कभी हिचकी आती है। कृमि रोग। आखिर ये कृमि रोग है क्या। एक ऐसी समस्या है जिसमें पेट और आंतों में कीड़े हो जाते हैं। और यह सामान्य जो है ना, अधिकांशतः बच्चों में देखी जाती है। और वो भी कब, जब विशेष करके साफ सफाई पर ध्यान हम नहीं देते हैं, तब। इसके कारण क्या है। दोष पेरेंट्स का भी होता है। गंदा भोजन बच्चा करता है, बिना हाथ धोए कर लेता है, कभी कभी दूषित पानी पी लेता है। मिट्टी खाने की आदत होती है। खुले में खाना आप रखते हैं और उसे बच्चा खा लेता है, तो भी इस तरह की समस्याएं पैदा हो सकती है। आखिर इसके लक्षण क्या हैं। कोलिक पेट दर्द, दांत किटकिटाना, नाक खुजलाना, भूख ज्यादा होना या भूख बंद हो जाना, कमजोरी, चिड़चिड़ापन, और स्टूल में यानी मल में जो है ना, कभी कभी कीड़ा भी दिखाई देता है। ऐसे में हम फर्स्ट एड क्या करेंगे। बच्चों को हाथ धोने की आदत डलवाएंगे। हाथ साफ रखें। खाने से पहले और शौच जाने के बाद हाथ धोने की आदत जरूर डलवाएं। नवजात शिशु को उबला हुआ पानी अथवा साफ पानी पीने के लिए देंगे। बच्चों के नाखून बिल्कुल छोटे छोटे होने चाहिए।
भोजन जो आप देते हैं बिल्कुल साफ भोजन दें। बासी अथवा खुला भोजन बिल्कुल बच्चों के लिए नहीं। आखिर एक सवाल हो आता है कि होम्योपैथिक में हिचकी को किस दृष्टिकोण से हम देखते हैं। होम्योपैथिक में रोगी की मानसिक अवस्था, शारीरिक अवस्था और व्यवहारिक लक्षण देख करके एक सही औषधि का चयन किया जाता है। जैसे नक्स भूमिका, सीना, इग्नेशिया आदि बहुत सारी औषधियां हैं। उसके लक्षणानुसार हम प्रयोग करते हैं। जैसे एक बहुत अच्छी मेडिसिन आती है नक्स भूमिका। स्पेलिंग लिखाना होगा क्या? बारिश की हल्की फुहार पड़ रही थी। वरना आर्या खिड़की के पास बैठी हुई थी, लेकिन अचानक लगातार हिचकी पे हिचकी, हिचकी पे हिचकी शुरू हो गई। दीप नारायण मुस्कुराए और बोले, लगता है कोई तुम्हें याद कर रहा है। वंदना ने नाराज होकर के कहा, मजाक मत करो। सांस लेने में हमको दिक्कत हो रही है, सांस लेना मुश्किल हो रहा है। दीप नारायण ने तुरंत गर्मा गर्म पानी ला करके दिया और धीरे से उसका हाथ पकड़ लिया। और बोला, हर तकलीफ सहारा देने से आधी हो जाती है, जब कोई अपना साथ खड़ा हो। उसके बाद एक औषधि उसने निकाल करके वंदना आर्या के जिह्वा पर 2 बूंद डाल दिया। नक्स भूमिका। कुछ कुछ देर के बाद उसे स्टूल का आभास हुआ। वो बाथरूम की ओर भागी और जब वहां से वापस आई उसकी हिचकी गायब। आखिर वो औषधि कौन सी थी? नक्स भूमिका। नक्श छठी। भूमिका। खट्टी, बहुत सुंदर। लक्षण क्या थे? नई हिचकी, अपच, अधिक खाना और चिड़चिड़ापन। डोज क्या रहेंगे? छठी। 30। बहुत सुंदर। लेकिन लेकिन 30 के जगह पर 6 ज्यादा काम करता है। सिक्स। जी। प्रत्येक 10 मिनट पर। हाँ, पुरानी अवस्था में 30 का प्रयोग आप कर सकते हैं, प्रत्येक 4 घंटे पर। पाठक जी की एक छोटी सी भी बात अगर उनसे कर लेते थे ना, तो काफी गुस्सा हो जाते थे पाठक जी। उनका गुस्सा 7वें आसमान पर। हिचकी रुकने का नाम नहीं ले रहा था। वरना बोली, इतनी हिचकी तो शायद किसी प्रेमी को भी नहीं आता है। दीप नारायण हंस पड़े, लेकिन उनकी आंखों में चिंता थी। रात भर उनकी देखभाल की गई और एक होम्योपैथिक डॉक्टर आकर के उनके जिह्वा पर 2 बूंद एक औषधि दे दी। धीरे धीरे उनकी हिचकी बंद हो गई। सुबह पाठक जी मुस्कुराए और बोले, कभी कभी इंसान दवा से नहीं, अपनों के धैर्य से भी ठीक हो जाता है। आखिर वो औषधि क्या थी? नक्स बहुत नक्सो छठी। होम। बहुत सुंदर। यहाँ आप लोगों ने क्या देखा? हिचकी।
चिड़चिड़ापन, गुस्सा, अपच। डोज क्या रहेंगे? 30 या 6। बहुत सुंदर। एक मेडिसिन आती है। स्मार्ट मत बनल कर। आ रही है, पहुंच रही है। सौम्या तो नहीं आई। डॉक्टर कुशाल, आप को होस्ट बने हुए हैं, थोड़ा सा एक्टिव रहिए। अच्छा, नहीं तो दादी माँ को बना दे रहे हैं थोड़ा सा। डॉक्टर साहब, जी डॉक्टर साहब मैंने म्यूट कर दिया। ठीक है, बहुत सुंदर। वैसे में ध्यान भटक जाता है और हम क्या बताने जा रहे हैं, क्या हमारे दिमाग में चल रहा है, कौन सी कहानी गढ़ने जा रहे हैं, बहुत कुछ दिमाग में चलते रहता है, वो हम नहीं बता पाते हैं। एक मेडिसिन आती है, साइक्लामेन, CYCLAMEN 30। वंदना आर्या माँ बनने वाली थी, लेकिन गर्भावस्था के दौरान काफी हिचकी से परेशान थी। और एक रात तो वो रो पड़ी और बोली, मैं कभी चैन से लगता है नहीं सो पाऊंगी। दीप नारायण ने उसके माथे को चूमा और बोला, तुम अकेली नहीं हो। धीरे धीरे एक होम्योपैथिक डॉक्टर से उनका इलाज किया गया और कुछ दिनों के बाद वंदना की मुस्कान वापस लौट आई। आखिर वो औषधि क्या थी? साइक्लामेन। साइक्लामेन। लक्षण क्या है? एक चीज हमेशा याद रखेंगे, ये मेडिसिन अक्सर काम आप लोगों को आएगी। गर्भावस्था के दौरान हिचकी, जी जी, बहुत महत्वपूर्ण है सर। कमजोरी, भावुक स्वभाव और चक्कर। डोज क्या रहेंगे? 30। डोज क्या रहेंगे? 30। नहीं, आवाज आवाज इसके पहले कौन बोले थे भाई? 30। गुड। गुड। दिन में 2 बार, दिन में 2 बार। क्या हुआ सर, कुछ गलत बोल दिए क्या? क्या? बोले कुछ गलत बोल दिए थे क्या सर? अ, गलत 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 नहीं है। आवाज कुछ पहचाना, हमको लगा कि सौम्या लाइन पे आ गई, नन्ही अच्छा। परी। अच्छा। लेकिन खैर कोई बात नहीं, बिल्कुल सही था। मंदिर की सीढ़ियों पर बैठी हुई वंदना दूर से ही आसमान की ओर निहार रही थी। दीप नारायण ने पूछा, क्या सोच रही हो? वह धीमे से बोली, डर लग रहा है। दीप नारायण मुस्कुराए और बोले, जहाँ प्रेम हो ना, वहाँ डर ज्यादा देर तक नहीं टिकता है। वहाँ कुछ ही दिनों में एक औषधि के सेवन से वो बिल्कुल ठीक हो गई। उसकी हिचकी और बेचैनी कम गई।
यहाँ पर क्या आप लोगों ने देखा था? लक्षण: हिचकी, गर्भावस्था में परेशानी, उदासी। जो पेशेंट होता है ना, हमेशा उदास रहता है, हमेशा ऊपर देखते रहता है, कमजोरी रहती है। रोज क्या रहेंगे? 30 दिन में 2 बार। दिन में दो बहुत बार सुंदर। एक और मेडिसिन आती है जिसका प्रयोग उमेश भाई धड़ल्ले से करते हैं हिचकी में। उस मेडिसिन का नाम है जिंगसेंग। इंसेंटिव 30। GINSENG। अनकही हिचकी। दीप नारायण शास्त्री लगातार हिचकी से परेशान थे। वंदना हंसते हुए बोली, इतनी हिचकी तो फिल्मों में भी नहीं आती है जितनी आपको आ रही है। शायद दीप नारायण बोले, हमारे दिल को लगता है कोई याद कर रहा है, इसीलिए हिचकी आ रही है। और फिर वंदना आर्या ने एक औषधि आधे कप पानी में डाल के उसे पिला दिया। कुछ ही देर के बाद दीप नारायण के चेहरे पर एक हंसी आ गई, जिसे देख करके वंदना आर्या भी हंस दी। और फिर धीरे धीरे उन्हें आराम आ गया। आखिर वो औषधि कौन सी थी? जिंसेंटिव जिनसिंग क्यूब। लक्षण क्या थे? हर प्रकार की हिचकी में अधिकांशतः काम आता है। कमजोरी होती है, मानसिक थकान होती है, और अगर मदर टिंचर नहीं मिले तो इसका 30 पोटेंसी भी अच्छा काम करता है। और बहुत कम मिलता है सर। क्या? नौबतपुर तो हमको सर नहीं मिला, लेकिन बजरंग होमियो में चले जाएंगे, मिल जाएगा, या हम पटना हेल्थ केयर में आ जाएंगे, मैं दे दूंगा। जी सर, ठीक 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 सर, ठीक। ठीक है। जी जी। पाठक जी अकेले बैठे हुए पुराने लव लेटर उलट के पढ़ रहे थे। अचानक उन्हें लगातार हिचकी आने लगी। वरना आर्या ने पूछा, अब किसकी याद आने लगी? पाठक जी मुस्कुराए और बोले, कुछ रिश्ते उम्र के साथ और गहरे हो जाते हैं। और पुनः हिचकी, लगातार हिचकी। फिर वंदना आर्या ने आधे कप ताजे पानी के साथ 10 बूंद मिला करके एक औषधि दे दी। उन्हें आराम मिल गया। आखिर वो औषधि कौन सी थी? जल सिंह जिंसेंटिव 30। जिंगसिंग 30। लक्षण क्या थे? लगातार हिचकी, कमजोरी और मानसिक तनाव। डोज क्या रहेंगे? 30। 30 दिन में 2 बार। आधा कप पानी 10 बूंद। और मदर टिंचर मिल जाए तो सोने पे सुहागा। 2 बार। मैंने आप लोगों को बताया था कि कोई भी मदर टिंचर है ना, तो गुनगुने पानी के साथ एक्शन ज्यादा करता है। तो सर एक बार में कितना ड्रॉप डालना पड़ेगा? वन। आर्यन, आर्यन बेटा, जरा सा देखो सर तो गेट 10 पर कौन है। साढ़े। गेट गेट पर कौन है, देख लो तो। 1 मिनट में आ रहा हूँ। जिंसेंटिव
ट्यूब ना पावर गुनगुना लगता है कि पानी। 5 से 7 बूंद बता रहे थे सर, हाफ कप पानी में नहीं। नहीं नहीं, 10 बूंद बताएं। 10 बूंद, अच्छा अच्छा। जी सर। आधे कप पानी में गुनगुने पानी के साथ। ठीक ठीक। सही ठीक। हाँ। ध्यान दे दादा। हो गई उधर। आपका नाम और फोन नंबर प्लीज। आपका नाम और फोन नंबर चाहिए प्लीज। हाँ कल जो मंत्र बता रहे थे उसका फोटो कॉपी। जी। एक मेडिसिन आती है, इग्नेशिया, नोट करेंगे। वरना आर्या पुराने से लव लेटर पढ़ते पढ़ते रो पड़ी। अचानक हिचकी शुरू हो गई। दीप नारायण ने धीरे से कहा, दर्द जब दिल में दब जाता है ना, तो शरीर आवाज देने लगता है। और उसके बाद दीप नारायण शास्त्री ने एक होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से एक औषधि ला करके वंदना आर्य के जीवा पर रख दी। बस धीरे धीरे कुछ ही दिनों में वह फिर मुस्कुराने लगी। लक्षण क्या आप लोगों ने देखा? दुख के कारण हिचकी, निराशा, अधिक रोना, भावनात्मक तनाव। डोज क्या रहेंगे? 30।
30 या 200? दिन में सुबह शाम। शाम के समय बहुत शांत थी, क्योंकि वंदना आर्या का दिल अब टूट चुका था। वह लगातार रो रही थी और रोते रोते हिचक रही थी। हिचकी रुकने का नाम नहीं। दीप नारायण ने किसी तरह से उसे होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर तक ले करके गए। डॉक्टरों ने उसके जीवा पर एक बूंद दवा टपका दी। धीरे धीरे उसे रिलैक्स मिला। तब उस डॉक्टर ने उसे समझाया कि हर बार बिछुड़ना अंत नहीं होता, और धीरे धीरे उसकी हालत सुधरने लगी। यहाँ लक्षण आप लोगों ने क्या देखा? शोक के कारण हिचकी, भावुकता, आहें भरना, बेचैनी। डोज क्या रहेंगे? 30 या 200? 30 या 200। बहुत सुंदर। एक और मेडिसिन आती है, चेलोन क्यू, CHELONE। छोटा रवि रात भर पीठ पकड़ करके रोता रहा। दांत किटकिटाना शुरू, बेचैनी, और बेचैनी से बढ़ती जा रही थी। वंदना ने उसे सीने से लगा लिया और बोला अब सब ठीक हो जाएगा। और फिर उसने एक औषधि दे दी बच्चे के जिह्वा पर, और फिर रवि पहले के जैसा खेलने लगा। आखिर लक्षण आप लोगों ने क्या देखा? दांत सूत टूट कृमि या गोल कृमि के कारण अगर पेट में दर्द होता है, कमजोरी होती है, डोज क्या रहेंगे? 30 मदर टीचर क्यू। 12 भी हो सकता। जी जी। ठीक है, कोलेन क्यू। और अगर कोलेन क्यू आपको ना मिले, तब यहाँ पर आप सीना क्यू भी ले सकते हैं, CINA। छोटे बच्चे के लिए सर है। जी हाँ सर, जी वर्म्स, जी जोंक जिसको बोलते हैं, जोंक। जी जी ठीक। एक मेडिसिन आती है ट्यूक्रियम, TEU क्रियम, CRIUM। मदर टिंचर, यानी कैपिटल लेटर में क्यू, क्यू फॉर क्वीन। भैया क्या बोले? ट्रिकम? ट्रिक्रियम, TEUCRIUM। डैश दे करके लिखोगे क्यू। जी भाई। दीप नारायण शास्त्री ने देखा छोटा बच्चा रात भर बेचैन था। नाक के अंदर उंगली, पेट दर्द, बार बार रोता है।
वंदना बोली बच्चों का दर्द सबसे कठिन होता है। यहाँ लक्षण आप लोगों ने क्या देखा? सूत कृमि और पित्त कृमि, नाक के अंदर उंगली, और कभी कभी एनस में इचिंग, मलद्वार में खुजलाहट, बेचैनी। डोज क्या रहेंगे? क्यू, ट्यूक्रियम क्यू। बहुत सुंदर। 10 बूंद आधे कप ताजे पानी के साथ सुबह और शाम। हमारी दादी माँ का मालूम है नुस्खा क्या है ऐसे कंडीशन में? अजवाइन का काढ़ा, या फिर काली जीरी का पाउडर आधा चम्मच। एक मेडिसिन आती है कोप्रम ऑक्सीडेंटम, कोप्रम, CUPRUM, ऑक्सीडेंटम, OXYDATUM। डैश दे करके लिखेंगे 6 या 30। रवि, अचानक रो पड़ा, पेट में मरोड़, कमजोरी, अचानक बेचैनी। दीप नारायण शास्त्री ने बच्चे को गोद में उठा लिया। हर दर्द एक जैसा नहीं रहता। उसे डॉक्टर के पास ले करके जाया गया और उसने एक औषधि दे दी। धीरे धीरे 1 सप्ताह के अंदर बच्चा बिल्कुल पहले जैसा हंसने लगा। यहाँ लक्षण आप लोगों ने क्या देखा था? फीता कृमि और पेट में मरोड़, कमजोरी और बेचैनी। डोज क्या रहेंगे? क्यूप्रम 6 या 30 सर। गुड, बहुत सुंदर। छोटी परी परी आ गई। हाँ, 10:30 समय हो गए। ये जो भी मेडिसिन मैं आप लोगों को बता रहा हूं ना, एक जगह संभाल के रखेंगे। और क्विक एक्शन, जिस तरह से एलोपैथिक काम करती है ना उस तरह से काम करेगी। चलें समापन की ओर। डॉक्टर कुशाल, एक नजर, एक 1 मिनट मैं देख लेता हूँ एक बार। नन्ही परी आई है कि नहीं, ताकि नेट इशू हो रहे थे। अभी आई थी सर, फिर चली गई। नेटवर्क इशू है, कल उसका फीडबैक ले लेंगे। टेंशन लेने की जरूरत नहीं, वैसे भी समय काफी हो रहे हैं। समय को देखते हुए समापन की ओर बढ़ेंगे। एंड डॉक्टर कुशाल दीदी सर जी जी। समापन की ओर लेकर के चलेंगे। सर जी। सर जी। जी बताएं। जी, धीरेन्द्र यादव का नंबर चाहिए था जी, जिनका कल एक काम फीडबैक कीजिए लिए ना, थे, तो आप, धीरेन्द्र यादव। बहुत सुंदर, तो आप ग्रुप में, हम्म। व्हाट्सएप ग्रुप में डिमांड कीजिए ना। अगर मैं नहीं दे पाया तो जी दूसरे जी। लोग दे देंगे। ओके आप सर। चिंता क्यों करते हैं?
जी सर ठीक सर। खुशहाल दीदी जी। दादी माँ जी, दादी माँ जी समापन की ओर लेकर के चलेंगे। खुशहाल दीदी का ध्यान कहीं और किस है। सर उनको ही बोल दीजिए ना, उनके से अच्छा लगता है। अच्छा खुशहाल दीदी जी, मेरी आवाज अगर पहुंच पा रही है तो करवा दीजिए। चलिए करते हैं समापन। कमर सीधी करके बैठेंगे सभी। चश्मा लगाए थे तो उतार दीजिएगा। ईश्वर को धन्यवाद ज्ञापित करते हुए हाथ जोड़कर ईश्वर का ध्यान करते हुए ओमकार के उच्चारण के साथ समापन मंत्र। पूर्णमिदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम देव शांति, अंतरिक्ष शांति, पृथ्वी शांति, रापः शांति, औषधयः शांति, वनस्पतयः शांति, विश्वे देवा शांति, ब्रह्मा शांति, सर्वं शांति, शांतिरेव शांति, श्यामा शांतिरेव। ओम शांति शांति।